देखो बच्चों, हमारे पास कितनी सारी गाड़ियां हैं। वाह, ये देखो साइकिल वाला रिक्शा, और ये देखो ये बड़ी वाली गाड़ी। ओह माय गॉड, ये देखो ये है टेम्पो। वाह, और ये क्या है? ये तो रैबिट वाली गाड़ी है। देखो, ओह माय गॉड, इसमें तो रैबिट बैठा हुआ है। और ये देखो ये क्या है? ये तो फनी वाली कार है। ओह माय गॉड, और ये देखो ये है हेलीकॉप्टर। देखो कितना अच्छा है। और ये क्या है? ये देखो ये भी एक हेलीकॉप्टर है। देखो कितना प्यारा हेलीकॉप्टर है। और ये देखो ये तो फास्ट रेसिंग कार है। ओह माय गॉड। तो चलो दोस्तों, इनको इनके घर पहुंचाते हैं। तो चलो शुरू करते हैं। तो चलो सबसे पहले किसको ले चलते हैं? सबसे पहले ले चलते हैं हेलीकॉप्टर। तो चलो सबसे पहले हेलीकॉप्टर उड़ाते हैं। चलो चलो, तुम्हारा घर आ गया। चलो तुम यहाँ बैठ जाओ। तो चलो अब किसकी बारी है? अब है फास्ट रेसिंग कार की बारी। चलो तुमको चलाते हैं। चलो तो चलो तुम्हारा भी घर आ गया। चलो तुम भी इनके बगल में बैठ जाओ। तो चलो अब किसकी बारी? अब है तुम्हारी बारी। चलो तुम्हें चलाते हैं। चलो चलो तो चलो तुम्हारा भी घर आ गया। चलो तुम भी यहाँ बैठ जाओ। तो चलो अब किसकी बारी? अब है साइकिल वाले रिक्शे की बारी। चलो तुमको चलाते हैं। चलो साइकिल। तो चलो तुम्हारा भी घर आ गया। चलो तुम भी बैठ जाओ। तो चलो अब किसकी बारी है? अब है इस गाड़ी की बारी। चलो इस फनी कार को चलाते हैं। चलो तो चलो तुम्हारा भी घर आ गया। चलो तुम यहाँ बैठ जाओ। तो चलो अब किसकी बारी है? अब है टेम्पो की बारी। चलो टेम्पो चलाते हैं। वाह, चलो टेम्पो। ओ, इसका तो घर आ गया। चलो तुम यहाँ बैठ जाओ टेम्पो। तो चलो अब किसकी बारी है? अब चलाते हैं हम इस ट्रक को। चलो ट्रक, तुमको चलाते हैं। चलो तो चलो तुम्हारा भी घर आ गया। चलो तुम भी सो जाओ। तो चलो अब बारी है किसकी? तो चलो अब चलाते हैं हेलीकॉप्टर को। वाह, तो चलो हेलीकॉप्टर। वाह, तो तुम्हारा भी घर आ गया। चलो तुम यहाँ बैठ जाओ। तो चलो अब किसकी बारी? अब है रैबिट वाली गाड़ी की बारी। वाह, चलो अब रैबिट वाली गाड़ी चलाते हैं। चलो गाड़ी। तो चलो तुम्हारा भी घर आ गया। तुम बैठ जाओ यहाँ पर रैबिट वाली। देखो सब लोग कैसे बैठे हुए हैं अपनी लाइन से। तो चलो अब किसकी बारी है? अब है जेसीबी की बारी। चलो जेसीबी चलाते हैं। चलो तो चलो तुम यहाँ बैठ जाओ जेसीबी। तो चलो अब किसकी बारी है? अब है फास्ट रेसिंग कार की बारी। तो चलो तुमको भी चलाते हैं। चलो तो चलो तुम्हारा भी घर आ गया। चलो तुम भी यहाँ बैठ जाओ। तो चलो अब किसकी बारी है? अब है हाथी राजा की बारी। ओह माय गॉड, हाथी राजा तो बैठे हुए थे। चलो हाथी राजा। तो चलो इनका भी घर आ गया। चलो तुम यहाँ बैठ जाओ। तो चलो अब किसकी बारी? अब तो है एरोप्लेन की बारी। वाह, चलो एरोप्लेन चलाते हैं। चलो तो चलो तुम्हारा भी घर आ गया। चलो तुम भी यहाँ बैठ जाओ। तो चलो अब किसकी बारी है? तो चलो अब तो चलाते हैं ग्रीन कलर की B99 कार की। तो चलो तुमको भी चलाते हैं। चलो चलो तुम्हारा भी घर आ गया। चलो तुम भी